ये चिक है जी छोटा, ये पैर है इनके। ये फीमेल है, ये अब बच्चे इसके बड़े हो गए तो इनको मारती है। ये देखिए ये भी इसका बच्चा है, वो भी उसको काफ़ी मारा है बच्चे। देखिए इसको हमने इसलिए उधर शिफ्ट कर दिए। ये इनका फादर है और ये है चिक्स, वायलेट ऑफ लाइन और ग्रीन फिशर और एक बरीज है। यहाँ पे ये देखें जी, ये हैं हमारे लोटिनो पर्सनाटा, स्प्लिट रेड आइज, ग्रीन फिशर, ये ग्रीन फिशर। ये आपको पेयर एक दिखाते हैं जनाब, ये है जी वायलेट लाइन और एक पेयर ये बैठा हुआ है। ये देखिए जी माशाल्लाह कितना प्यारा पेयर है। ये हमने जी फोस्टर पेयर तैयार कर लिए हैं। नेक्स्ट सीज़न इंशाल्लाह हम जो है इस पे म्यूटेशंस पे काम करेंगे, नए पेयर लेंगे, फिर अच्छा शौक देखने को मिलेगा इंशाल्लाह। सब देखें कितने बड़े बड़े हो गए हैं बच्चे हमारे कबूतरों के। ये देखें जी फुल पामोज बच्चा है, ये इसका फादर है और ये इसकी मदर। आगे समझ मारने की कोशिश कर रहे हैं।